अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वीडियो में जो है हम ये देखेंगे कि दुनिया का सबसे बड़ा एक्सीवेटर जो है वो किस तरह से काम करता है, और इसमें हम ये देखें आप कितनी एक खूबसूरती से ये काम कर रहा है। और हम इसको देख रहे हैं। ये देखें आप, इसका जो है ये पॉकेट जो है ये उल्टा है। ये वहाँ से मिट्टी उठा के इसके अंदर ये डाल रहा है। तो ये चीज़ें मतलब एक हमारी टेक्नोलॉजी है, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी जिसे हम कह सकते हैं। बहुत ही आसम किस्म का एक ये जो है आप देख रहे हैं। यकीनन मैं तो इसे देखकर मेरे पास तो कोई अल्फाज नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि आप भी जो है इस वीडियो को देखकर एंजॉय करेंगे। ये देखें जनाब, ये देखें, ओहो ये क्या है। तो बड़ा धुआं निकल रहा है, आग भी लगी हुई है। और ये देखिए अब, ये तो एक जिसे कहते हैं कि एक इस एक्सीवेटर को लेकर जा रहे हैं। ये एक उस बड़ा जो एक लॉन्ग व्हीकल है उसके ऊपर। तो जनाब ये है हमारी आज की जदीद टेक्नोलॉजी। देखें कितनी खूबसूरती के साथ इसने ये ट्रन लिया है। और अब ये देखें, ये चैन वाला एक्सवेटर है, हिटाची कंपनी का है। और ये भी देखें आप, बहुत ही आला, बहुत ही ज़बरदस्त। यकीनन जिस तरह से मैं इसको एंजॉय कर रहा हूँ, आप भी इसी तरह से ही इसे एंजॉय कर रहे होंगे। देखिए, इन चीज़ों को देखकर इंसान के पास अल्फाज नहीं होते कि वो जो है तारीफ कर सके। तो हम इन चीज़ों को देखकर यकीनन हमारा जहन जो है वो चकरा ही जाता है। हम जो है वो सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। ये ये देखिए, इसमें कैमरा सिस्टम लगा हुआ है। ये देखिए, यहाँ पर जो ऑपरेटर है इसको हर चीज़ यहाँ से नज़र आ रही है, और वो जो है उसको देखकर फिर अपने काम को जो है सर अंजाम दे रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही आला, बहुत ही ज़बरदस्त। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को जो है वो पसंद करेंगे और लाइक करेंगे, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अपना बहुत सारा ख्याल रखना, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।